अभी मैं खूब ठंडा ठंडा मौसम बन गया है, बारिश चालू होने वाली है। बल्कि आज बहुत तेज बारिश होने वाली है भाई साहब, बीकानेर में। ये देखिए चालू हो गई है भाई साहब, बीकानेर में बड़ा बहुत ही तूफानी बारिश। वाइला यार पर तो इधर ही है बाइला पण तो बहुत ही भयंकर बारिश है, तूफानी। ये देखिए ये देखिए ये देखिए ये देखिए ये गड़ा, ए देखो सा गड़ा